बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, आज हम आपको पुटखंडा जो बूटी है इंशाल्लाह उसके इस्तेमाल का तरीका बताएंगे। ये कुदरती खुद साख्ता पैदा होने वाली बूटी है। आजकल इसका जो है बहुत ज़्यादा अरूज होता है, बहुत ज़्यादा ये बूटी होती है। ये आप जो लंबे लंबे इसके जो सिट्टे हैं ये देख सकते हैं, ये देखें, ये आपको जो नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, ये बूटी जो है खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है। जिन बच्चों को पहले खांसी लगती थी, जो हमारी बुज़ुर्ग माएँ थी, वो इस पुटखंडे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती थी। इसके पत्ते देखें, ये आपको हर जगह मिल सकती है, रोड के साथ साथ या पुरानी जगहों पे ये बहुत ज़्यादा निकलता है। तो आपने इस बाली, जो ये बाली है, ये देखें, इसका आपने इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल का जो तरीका है वो हम आपको बताएंगे। इस बाली को आपने छोटा छोटा करके काट लेना है, छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। जो तवा होता है रोटियों वाला, उसके ऊपर आपने इसको रख देना है। हल्की आंच पे इसको आपने तैयार इस तरीके से करना है कि छोटे छोटे पीस करके तवे के ऊपर रख कर उसके ऊपर जो उल्टा जो है प्याला, मुंह वाला जो हिस्सा होता है वो उल्टा रख देना है। और साथ में साइड पे जो उसके अट्टा वगैरह लगा देना है, ताकि उसकी जो हवा है वो बाहर न निकले। तो कुछ देर के बाद जो है इस जो पुटखंडा है, इसकी मुकम्मल तौर पे जो है ये खाक बन जाएगी, स्याह रंग का हो जाएगा पाउडर। इसमें आप हस्बे ज़रूरत चीनी मिला के इसको बच्चों के लिए, खांसी के लिए ये बहुत ही मुफीद है। बच्चों को इस्तेमाल करें, चुटकी 2 चुटकी इस्तेमाल कराएं, कोई भी इस किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कम से कम 1 चुटकी इस पुटखंडे की जो है आप खांसी के लिए इस्तेमाल करा सकते हैं। बच्चों को, बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की ये बूटी है, ये देखें। और दोस्तों, साथ साथ हमारे देसी हिकमत यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट्स करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो दोस्तों, इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। रब रखा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।